सारे खाने पीने के सामान अब यहाँ पे। रेलवे स्टेशन जो है हेलो गाइस, मैं पहली बार इस ट्रेन में बैठ रहा हूँ। मेरी डैडी मेरे साथ, और ट्रेन का नाम है वंदे भारत। ये ट्रेन न्यू दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा को जा रही है और बीच में जम्मू को स्टॉप आएगा, वहाँ पे हम रुकेंगे। वहीं से हम अपने घर को निकलेंगे। और अभी एक्सपीरियंस के बारे में आपको बताऊंगा कैसा रहा एक्सपीरियंस इसमें। श्री माता वैष्णो देवी कटरा वंदे भारत एक्सप्रेस। तो ये सीटें हैं यहाँ पे बैठने के लिए, और यहाँ पर फुट रेस्ट दिया हुआ है यहाँ पर। और पैर वैर अच्छे से आप श्री माता वैष्णो देवी कटरा। और गाइस, मैं फर्स्ट टाइम ऐसी ट्रेन देख रहा हूँ जो ऐसे फील हो रहा है कि हाँ भाई पहली बार ट्रेन में बैठना अच्छा लगा। तो ये बहुत अच्छा लग रहा है ट्रेन में बैठ के। बहुत साफ़ सफाई है यहाँ पे। और गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप लोग? सुबह का टाइम हो चुका है 5:30 और मैं सुबह 4:30 बजे उठा था, क्योंकि हम नहीं चाहते कि ये ट्रेन छूट जाए। और इतनी अच्छी ट्रेन है, और आप सबको दिखाते रहूँगा मैं कि ये ट्रेन के रिव्यूज़ और सब कुछ अंदर से दिखाऊँगा, और पूरी जर्नी तक आपको मैं जम्मू तक ले जाऊँगा। हाँ तो गाइस, मैंने अपना कैमरा 1080 पे स्विच किया है, क्योंकि मेरे कैमरा में अभी बैटरी है अराउंड 50%। तो मेरे को पूरी जर्नी तक कैमरा को चालू करके रखना है, तो इसलिए मैं यहाँ पे 1080 पे शिफ्ट हुआ हूँ। और हाँ, जो मैंने पिछला व्लॉग बनाया था उस पर मैंने फ़ोन से रिकॉर्डिंग की, क्योंकि उस दिन मेरे कैमरा में बैटरी नहीं थी, तो फिर मैंने फ़ोन का इस्तेमाल किया। आई होप गाइस आपको वो वाली व्लॉग भी अच्छा लगा हो, और उम्मीद करता हूँ कि ये वाला व्लॉग भी एंजॉय करे होंगे आप लोग। मैं बताऊँगा आपको, अगर कुछ खाने के लिए हमको मिलेगा यहाँ पे तो मैं आपको बताऊँगा। आई थिंक हमने मील बुक किया हुआ है, तो मैं आपको बताऊँगा कि मील में क्या क्या मिलेगा और इनकी सर्विंग कैसी रही ट्रेन में। तो आई थिंक ये छोटे छोटे डस्टबिन बनाए गए हैं, और इनमें हर एक सीट पे न्यूज़पेपर दिया हुआ हिंदुस्तान। और आपको ये सीट दिखाऊँ तो यहाँ पे भी ये दिया हुआ हिंदुस्तान टाइम्स। तो गाइस, मैं अभी बाहर इसलिए नहीं जा सकता हूँ क्योंकि 6 बजे इस ट्रेन को निकलना है जम्मू के लिए। और अभी टाइम कितना हुआ? टाइम अभी हुआ 5:50। तो इसलिए अभी बाहर जाना ठीक नहीं रहेगा, और ये ट्रेन सुपर फास्ट ट्रेन है। इस टाइम मैं वंदे भारत की टॉयलेट में हूँ, और ये टॉयलेट चल यहाँ पे वॉश बेसिन दिया हुआ है, हैंड ड्रायर भी है, और ये स्विच बोर्ड और एक सॉस लगा हुआ है आई थिंक। और ये आपको बताइए क्या चीज़ है। यहाँ पर टॉयलेट की इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं, और यहाँ बताया हुआ कि ये प्रेस कर लिया ये कैन फ्लश। यहाँ पे हैंड वॉश के लिए दिया होगा। आई थिंक काफ़ी क्लीन इसका बाथरूम है, या वॉशरूम या टॉयलेट जो कुछ भी बोलना आपको। आई थिंक बहुत अच्छा है। और ये आई थिंक इसमें शॉवर नहीं मिलेगा, क्योंकि ये शॉर्ट जर्नी के लिए ट्रेन होती है, और ये सिटिंग ट्रेन है। गाइस, मिलता हूँ मैं आपके लिए। स्पेशली मेरे को बाथरूम में आना पड़ेगा, वैसे मेरे को बाथरूम लगा नहीं था, तो मैं मिलता हूँ बाहर जाके आपको। हाँ तो गाइस, मैं बाथरूम से भी आ चुका हूँ। मैंने आपको स्पेशली आपके लिए मैं बाथरूम जाना पड़ा मेरे को। और अभी मैंने न्यूज़पेपर चेंज किया दूसरी सीट से, हिंदुस्तान टाइम्स। और ये आज का फ्रेश न्यूज़पेपर है, 26 तारीख है आज। तो आप सर्विस देख सकते हो कितनी अच्छी है वंदे भारत एक्सप्रेस की। और बताते चलता हूँ आपको क्या क्या ये प्रोवाइड करेंगे हमको, और कैसी जर्नी जाएगी। मिलता हूँ आपको थोड़ी देर में।
हाँ गाइस, ये जो मैंने अभी चेक किया, वंदे भारत जो है ये 15 फरवरी 2019 को स्टार्ट हुई थी। 3 साल पहले सर्विस स्टार्ट हुई थी इसकी। और जो ऑपरेटिंग स्पीड है इसकी 130 किलोमीटर पर आवर है। हाँ गाइस, अभी टाइम 5:59 हुए हैं और ये ट्रेन चलने वाली है। हाँ तो इस ट्रेन स्टार्ट हो गई है, बस अभी निकलने वाली है ट्रेन। और ये 12:38 पे जम्मू पहुंचा देगी हमको। गाइस अभी टाइम 6:01 हुआ और सारे के सारे दरवाजे बंद कर दिए इन्होंने, जो कि काफ़ी अच्छा है ह्यूमन सेफ्टी के लिए। और ये ट्रेन स्टार्ट हो गई। मैं आपको दिखाता हूँ बाहर से। हाँ तो गाइस, जो हमको सीट मिली है ये इस साइड है और ट्रेन पीछे की साइड से चल रही है, ये देखो। और कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं जिन्होंने आमने सामने वाली सीट लेके बैठे हुए हैं, जैसे जो हमारा कोच है C1 है और इसके आगे सीधा इंजन है। हाँ गाइस, इस टाइम पे जो स्पीड है ट्रेन की 14 किलोमीटर्स है। मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, स्क्रीन पे चलता हुआ आ रहा है। 9 नई दिल्ली श्री माता वैष्णो देवी कटरा वंदे भारत एक्सप्रेस। हाँ गाइस, फाइनली मेरे को चार्जिंग पॉइंट मिल चुका है सीट के नीचे। ये है चार्जिंग पॉइंट। और यहाँ पे सारा फूड आपको पैक मिलेगा, कोई किचन नहीं है यहाँ पे अंदर। हाँ तो वैसे एक सजेशन मैं आपको देता हूँ, अगर आप जम्मू टू दिल्ली आ रहे हैं तो आप फ्लाइट ना लें, उससे ज़्यादा बेटर रहेगा कि वंदे भारत में आएँ। और किसी और भी ट्रेन में आ सकते हो, बट मैं प्रेफर करूँगा कि वंदे भारत में आएँ, क्योंकि यहाँ पर आपको सब फैसिलिटीज़ दिए जा रही हैं। यहाँ पे भी पानी की बोतल मिली हमको एक आई थिंक हमने पैसे दिए थे इसके लिए, इसलिए मिली हमको। 15 रुपये की बोतल है, जो कि पहले 10 रुपये की हुआ करती थी। अब देखते हैं जो मील मिलेगा, मैं आपको बताऊँगा क्या क्या मिलता है खाने के लिए। तो गाइस, हमको पानी मिले हैं यहाँ पे, पानी की 2 बॉटल्स मिली हैं 15 रुपये की। तो बाकी मैं आपको बताता हूँ जो भी फूड मिलेगा हमको यहाँ पे खाने के लिए। हाँ गाइस, ये है मैरी गोल्ड बिस्किट, ये है मसाला चाय जो कि 15 रुपये की है। इसका MRP ये लिखा हुआ है और इसका MRP यहाँ पर लिखा हुआ 3 रुपये। उल्टा दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये रिव्यू करके बताता हूँ कि चाय कैसी होगी। वैसे चाय मैं पीता नहीं हूँ, तो चलो देखते हैं, बताते हैं आपको चाय कैसी रहेगी। हाँ गाइस, मसाला चाय ये बताऊँ मैं आपको। चाय रेडी हो गई है। हाँ तो गाइस, ब्रेकफास्ट आ चुका है। इसमें आलू पराठा, सैंडविच, दही, केक, जूस और इसमें कोई सब्जियां, दाल होगी और साथ में टमाटो केचप, हैंड सैनिटाइज़र, सॉल्ट और एक चम्मच, ये सब दिया गया है। और सेम यहाँ पे हाँ, इसमें आपको रिव्यू करके
करके बताता हूँ कि इसका खाना कैसा है। और वैसे ये पराठा एक ही पराठा उसके 4-5 पीस के हुए हैं। ये पता नहीं क्या चीज़ है, ये देख के बताता हूँ आपको मैं। ऐसे जो नॉर्मल केचप मिलता है शॉप से 1-2 रुपये का, उससे ज़्यादा है इस पैकेट में। और ये कुछ कोई रोल है, इसमें शायद से आलू और कुछ सब्जियाँ डाली गई हैं। खा के बताता हूँ आपको। आलू गाइस ब्रेकफास्ट हो चुका है। और अगर कोई और एक्टिविटी होगी तो मैं आपको बताऊंगा ट्रेन में। और लंच तो मिलेगा नहीं हमको क्योंकि ब्रेकफास्ट अभी 8 बज गया। हाँ, तो अम्बाला पहुंचने वाली है ट्रेन अभी, जैसे कि आप सुन सकते हैं पीछे। और 12:30 के करीब हमको ये जम्मू पहुंचा देगी। और लंच तो नहीं मिलेगा हमको इसमें। लुधियाना क्रॉस कर चुके हैं, इसके बाद हमारा जम्मू तवी नेक्स्ट स्टेशन है। तो आपको मजा है। Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause 2 wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right. 15-20 मिनट में पहुँचने वाले हैं। ट्रेन ने जो टाइम दिया था उससे थोड़ा लेट कर दिया हमने, बट हाँ जल्दी पहुँच गए। हाँ तो गाइस फाइनली 6 घंटे के बाद हम यहाँ पे जम्मू रेलवे स्टेशन पहुँच गए हैं। तो मैं व्लॉग की एंडिंग करता हूँ यहीं पे। मिलता हूँ मैं आपको 2 मिनट के बाद। हाँ तो गाइस मैं व्लॉग की एंडिंग यहीं पे करता हूँ। तो सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बाय बाय।